मजहबी इश्ट जैसा कि नाम से ही मालूम चल रहा है कि मजहब की बाते होंगी लेकिन मैं आप लोगों से विंति करता हूँ कि इस पोईटरी को मजहब से जोड़ कर मत सुनियेगा क्योंकि इस पोईटरी का जो मकसद है वो सिर्फ और सिर्फ प्यार दिखाना है तो अगर आप इसको मजहब से जोड़ कर देखोगे तो मेरा लिखना मुकमल नहीं होगा आप लोग किसी का इश्क मुकमल नहीं कर सकते हो ठीक है लेकिन किसी का लिखना तो मुकमल कर ही सकते हो कि मैं मंदिर के आगे बैठा था, वो मस्जित के आगे बैठी थी कि मैं मंदिर के आगे बैठा था, वो मस्जित के आगे बैठी थी मैं पंडिच जी का बेटा था, वो काजी सहाब की बेटी थी मैं उसके गली में बैठा रहता था, वो बुर्खे में गुजरती थी मैं उसके गली में बैठा रहता था, वो बुर्खे में गुजरती थी मैं काहल था उसके आँखों का, वो मेरे नजर पर मरती थी मैं खड़ा रहता था चौराहे पर मैं खड़ा रहता था चौराहे पर वो भी छट पर चड़ती थी मैं पूजा कर आता था मजारों की वो मंदिर में नमाज पढ़ती थी वो होली पे मुझे रंग लगाती मैं एद का जश्न मनाता था वो होली पे मुझे रंग लगाती मैं ईद का जश्न मनाता था वो वैश्नो देवी जाती थी मैं हाजी अली हो आता था वो मुझे को कुरान सिखाती मैं उसको वेद समझाता था वो राम के भजन गाती थी मैं उसको अजान सुनाता था उसे मांगता था मैं मेरे रब से उसे मांगता था मैं मेरे रब से वो अल्ला से मेरी दुआ करती थी ये सब उन दिनों की बात है जब वो मेरी दुआ करती थी कि ये सब उन दिनों की बात है जब वो मेरी हुआ करती थी मुवी हो या रियालिटी अगर ऐसा इश्ग आसानी से मुकमल हो जाए तो मज़ा नहीं आता ना तो फिर इस मज़भी इश्ग का ऐसा अंजाम हुआ कि फिर इस मज़भी इश्ग का ऐसा अंजाम हुआ वो मुसल्मानों में हो गई और मैं हिंदूों में बदनाम हूँ मैं इस्वर के आगे रोता था वो अल्ला के आगे रोती थी मैं पंडिजी का बेटा था वो काजी सहाब की बेटी थी कि रोते रोते हम लोगों की तब शाम ढला करती थी अपने अब्बू से छुपकर वो मस्जित के पीछे मिला करती थी कि रोते रोते तब हम लोगों की शाम ढला करती थी अपने अब्बू से छुपकर वो मस्जित के पीछे मिला करती थी मैं पिघल जाता था बर्फ सा वो जब भी छुआ करती थी ये सब उन दिनों की बात है, जब वो मेरी हुआ करती थी, कुछ मझभी कीड़े आकर हमारी दुनिया उजाड गए, कि कुछ मज़भी कीड़े आकर हमारी दुनिया उजाड गए जो खुदा से ना हारे थे वो खुदा के बंदों से हार गए जीतने की कोई गुंजाइश न थी मैं इश्ट का हारा बाजी था जो उसका निकाह कराने आया था वो उसी का बाप काजी था जो गुंज रही थी मेरे कानों में वो उसके शादी की सहनाई थी मैं कलियां बिछा रहा था राहों में आज मेरी जान की विदाई थी मैं वही मंदिर में बैठा था पर आज वो डोली में बैठी थी मैं पंडी जी का बेटा था वो काजी सहाब की बेटी थी